तो गाइस बहुत भैया आप मजे की रेड बुल वीडियो पीने है, लग वीडियो को गए? एंड अरे तक बहुत लाजमी लंबी देखना। अगर कहानी वीडियो है। अच्छी जब लगे मैं तो छोटा था लाइक तब से कमेंट और फ्रूटी शेयर पीने लग करना गया और था, हमारे और फिर चैनल बड़ा को हुआ तो कोल्ड सब्सक्राइब भी ड्रिंक पीने करना। लग गया, और फिर मैं चलो कोल्ड भैया ड्रिंक पी देखते पी हैं कर क्या भी होता थक है। गया। सॉरी फिर क्या हुआ भैया? ऐसे और फिर मेरी जिंदगी में आई ये भी बताया अपनी पूरी फिर मैं हर कहानी। टाइम बस स्ट्रिंग ही पीता था, एंड तक और फिर एक वीडियो दिन लाजमी स्ट्रिंग को देखना। छोड़ना पड़ा। क्यों भैया? मैंने देखा कि स्ट्रिंग चपरियों की पसंद बन गई चलो भाई देख थी। और लीजिए। फिर क्या हुआ भैया? और फिर अब मेरे देख जीवन में आई ले भाई। ये क्या ये है? और उस दिन मैंने रेड बुल को पहली अब बार बन पिया, गई तब इसकी से ये बस मैं फेवरेट। रेड बुल ही पी रहा हूँ। कोई इसे बंद करके तू दारू पीने ना लग जाए।